दोस्तों अगर आपके डिस्क ब्रेक से आवाज़ आ रही है, आवाज़ आने का एक कारण ये हो सकता है कि आपकी जो डिस्क ब्रेक का रूटर और ब्रेक शू दोनों आपस में चिपके हुए हैं। तो इन्हें ठीक करने के लिए आपको ये वाला स्क्रू जो मैं इंडिकेट कर रहा हूँ इसको थोड़ा लूज़ करना पड़ेगा, जिससे कि आवाज़ आना बंद हो जाएगी। थैंक यू।